नेचर ऑफ मैनेजमेंट अकाउंट, टेक्निक फॉर सेलेक्टिव नेचर, एक फिक्स रूल के अनुसार की जाती है। कंसर्न विद फ्यूचर, मैनेजमेंट अकाउंटिंग फ्यूचर प्लान, फ्यूचर डेवलपमेंट, फ्यूचर टारगेट को पूरा करने के लिए बनाई जाती है। प्रोवाइडिंग अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, टेकिंग इंपॉर्टेंट डिसीजन, इंक्रीज इन इफिशियंसी, नो स्पेसिफिक रूल फॉरवर्ड, नो गेट फॉर्मेट फॉर इंफॉर्मेशन, analysis of different variables, providing data and not be decision, use of special technique and concept, achieve object, एक नए उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अकाउंट के साथ प्रबंधकीय कार्य की जाती है। थैंक यू।